बैक टू माय चैनल। आज मैं अपनी वॉशिंग मशीन को सफाई करने वाली हूँ। ये बहुत दिन से गंदा पड़ा था तो मैंने सोचा क्यों ना इसको साफ कर लूँ। मेरा मेड है वो इतने अच्छे से साफ नहीं करता। वंस अ वीक इसको मैं अच्छे से साफ कर लेती हूँ। कभी कभी टाइम नहीं मिलता तो मैं वंस अ मंथ भी साफ करती हूँ। आज ऐसे 1 महीना हो गया मैंने इसको साफ नहीं किया है। आज मैं इसको सफाई करने वाली हूँ। अगर आप लोगों को भी ये वीडियो देख के थोड़ा सा भी हेल्प मिला हो तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट कीजिए। तो चलिए चलते हैं वॉशिंग मशीन साफ करने। हमारे पास ये LG का वॉशिंग मशीन है। आप देख सकते हो कितना गंदा हो रखा है। हमने ये नया नया लिया है, 3-4 महीने हुआ है तो इसका स्टिकर भी नहीं निकाला है अभी तक। स्टिकर के नीचे भी बहुत सारे गंद जमा पड़ा हुआ है। मैं इस स्टिकर को भी आज निकालने वाली हूँ। आप देख सकते हो कितना गंदा हो रखा है। तो इसको आप देखेंगे तो सारा गंदगी फैला रखा हुआ है। तो मैं इसको आज अच्छे से सफाई करूँगी। इसको सफाई करने के लिए मैंने लिया है विनेगर और सोडा, बेकिंग सोडा है ये, और ये बर्तन धोने वाली स्पॉन्ज लिया है। इसी से मैं साफ करने वाली हूँ आज। सबसे पहले मैं वॉशिंग मशीन को अपनी जगह से थोड़ी सी हिला रही हूँ क्योंकि इसके नीचे भी बहुत सारा गंदगी जमा है। हमारे बाथरूम रिपेयर हुआ था तो उसकी धूल मिट्टी इसके नीचे जम गया है। अब आप देख सकते हो मैं वॉशिंग मशीन के सबसे नीचे वाले हिस्सा को ओपन कर रही हूँ। ये छोटा सा गोल टाइप का होता है। इसके नीचे भी बहुत सारी गंदगी जमा पड़ा होता है। अगर आपको पता नहीं ये खुलता है तो ये डेफिनेटली खुलता है। आप देख सकते हो वीडियो में मैंने कैसे खोला हुआ है। अब मैं बेकिंग सोडा में विनेगर को मिक्स करके इसको अच्छे से ब्रश की हेल्प से सफाई कर दूंगी और इसको 10 से 15 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दूंगी ताकि इसमें जितने भी मैल जमा हो वो सारे निकल जाए। Don't know what you want. Let's have a bit of fun till our downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. अब इसी तरह से मैं डिटर्जेंट पैनल को भी निकाल के वॉश कर लूँगी क्योंकि इसमें भी बहुत सारा धूल मिट्टी और डिटर्जेंट जमा पड़ा है। आप इसको जो ब्लू कलर का छोटू सा देख रहे हो उसको थोड़ा सा भी अंदर के साइड प्रेस कर दोगे तो ये डिटर्जेंट पैनल सारा निकल आएगा। इसको वॉश करने के लिए इजी हो जाएगा। आप देख सकते हो इनसाइड कितना सारा डिटर्जेंट और धूल मिट्टी जमा पड़ा है। इसको भी वॉश करना है हमें। अब हमें डोर को ओपन करके इनसाइड भी क्लीन करना है। आप थोड़ा सा डोर को प्रेस कर दोगे तो ये ओपन हो जाएगा। आप देख सकते हो इसके अंदर भी कितना सारा काला काला हो रखा है। और इसकी रबड़ में मैं आपको दिखाती हूँ। रबड़ में आप देख सकते हो कितना गंदगी बैठ गया है, सारा काला काला आप देख सकते हो। और ये मैंने निकाला है, ये है कुछ पता नहीं क्या है, मुझे नहीं पता, बट जब कपड़े वॉश किया था उसका सारा कुछ गिर गया होगा तो इसके अंदर ये छुपा पड़ा था। आज ही दिखा मुझे, तो पहले कभी नहीं दिखा था, शायद अभी का होगा। तो मैं इसको भी इनसाइड से अच्छे से क्लीन कर दूंगी। ये रबड़ को भी अच्छे से क्लीन करना ज़रूरी है। डोर और रबड़ को साफ़ करने के लिए मैंने बेकिंग सोडा और विनेगर में थोड़ी सी डिटर्जेंट पाउडर भी मिक्स कर दिया है। इससे अच्छे से क्लीन हो जाएगा।
आपकी वॉशिंग मशीन जहाँ जहाँ गंदा है आप इस पेस्ट से अच्छे से लगा के साफ़ कर लीजिए। आप देख सकते हो वीडियो में मैं कैसे कर रही हूँ। ये सारा साफ़ करने के लिए मुझे 1 घंटा लगा था। मेहनत थोड़ा बहुत लगता है, पसीना निकलता है, बट अच्छे से साफ़ हो जाता है। एक ब्रश की हेल्प से मैं इनसाइड का सारा क्लीन कर रही हूँ। जहाँ जहाँ आप छेद देख रहे हो उसके अंदर स्पॉन्ज नहीं पहुँचता है, तो ब्रश से क्लीन करना ज़रूरी है, नहीं तो अच्छे से साफ़ नहीं होगा। अब मैं मशीन में लगे हुए सारे स्टिकर को हटा रही हूँ, क्योंकि स्टिकर की वजह से भी मशीन बहुत गंदा दिख रहा था। तो मैं सारे स्टिकर को रिमूव कर दूंगी। इसके बाद इसको अच्छे से साफ कर लूंगी। अब मैं ये डिटर्जेंट पैनल को अच्छे से पानी से साफ़ कर लूँगी। आप देख सकते हो इसके आसपास में कितना सारा डिटर्जेंट और धूल मिट्टी लगा हुआ है। आप ये ब्लू कलर की छोटू सा देख रहे हो, उसको थोड़ी सी प्रेस कर दोगे तो ये अपने आप निकल जाता है, तो आपको साफ़ करने में ईजी रहता है। मैंने निकाल दिया है। अब मैं इसको अच्छे से स्पॉन्ज की हेल्प से साफ़ कर लूँगी। इस डिटर्जेंट पैनल को आपको 2 से 3 बार अच्छे से रगड़ के साफ़ करना पड़ेगा, नहीं तो आप देख सकते हो मैंने पहली बार साफ़ किया था तो ये अच्छे से साफ़ नहीं हुआ है। मैं फिर दोबारा इसको घिस के साफ़ कर रही हूँ। 2 से 3 बार इस तरह से आप वॉश करते रहेंगे तभी ये साफ़ होगा। अब ये बिल्कुल साफ़ हो गया है। इसको थोड़ी देर के लिए अलग कर देती हूँ और वॉशिंग मशीन साफ़ करती हूँ। जब तक अच्छे से साफ़ हो जाए, सब कुछ ख़त्म हो जाए, उसके बाद मैं इसको फिट करूँगी वॉशिंग मशीन में। अब एक बाल्टी में मैंने सादा पानी ले लिया है और इसमें साफ़ कपड़ा डाल के अच्छे से निचोड़ के मैं इस मशीन को अच्छे से साफ़ कर लूँगी। इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। अगर पानी हो तो मशीन में पानी जाके मशीन डैमेज होने की चांसेस बहुत होते हैं।
अब वॉशिंग मशीन मैंने सब साफ कर लिया है। सारी चीज़ों को मैं अपने अपनी जगह पे रख दूंगी, क्योंकि फिर ये खुला रह गया तो मशीन डैमेज होने की चांसेस हो जाती है। फ्लोर भी मैं क्लीन कर रही हूँ, क्योंकि आप देख सकते हो फ्लोर भी कितना गंदा है। तो मैं वॉशिंग मशीन को अपनी जगह पे रख दूंगी। इसके बाद आप देख सकते हो रिजल्ट कितना चमक रहा है मेरा वॉशिंग मशीन। आप भी इस तरह से साफ करिए और मुझे कमेंट कीजिए आपका वॉशिंग मशीन कैसा हुआ, साफ हुआ या नहीं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब भी कर दीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।